हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बिग्रेमी लैब्स की बी प्रोटीन आइसोलेट पर। काफ़ी अच्छे रिजल्ट हैं इसके भी। 60 सर्विंग के साथ आपको 2 फ्लेवर में मिल जाएगा, वनीला और चॉकलेट। 4 LBS की पैकिंग है इसकी और 30 ग्राम स्कूप में आपको मिलेगा 24 ग्राम प्रोटीन, 120 कैलोरी, HCl क्रेटिन और शुगर 0 मिलेगा। स्कैनिंग के लिए बार कोड मिल जाएगा और सितंबर 2026 की एक्सपायरी है। कोई भी ऑर्डर कर सकता है। काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट हैं इसके, चाहे तो बाय कर सकते हैं। एक बार चेक ज़रूर करें बिग